सुबह से नॉन स्टॉप रिकॉर्ड करके थकान तो लग रही थी, पर जब मैं सोचता हूँ जाके सीट में बैठूंगा, ऐसे नज़ारे आते हैं कि भाई कौन छोड़ेगा इन नज़ारों को। बताओ आप, क्या कमाल का व्यू है। देखो ऐसे नज़ारों को छोड़ के जाने का तो मन बिल्कुल नहीं करता है। और टनल्स पे टनल्स, ब्रिजेस पे ब्रिजेस, कमाल के नज़ारे ऐसे ही रूट पे चल रहे लगातार। मतलब क्या ही बोलूँ मैं इसे। देखो वो पूरा रूट है अपना, ऐसे पूरा घूम के आए। इस वाला ब्रिज देखो आप, यहाँ से वापस गए ऊपर और फिर पूरा कर्व मार के देखो अब इस हाइट पे आ चुके हम लोग। ये सभी फ्रूट्स यहाँ रेलवे स्टेशन में अवेलेबल, पता नहीं से कहते हैं, मुझे ये भी नहीं पता। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों हम हैं फिलहाल गुवाहाटी में और आज ट्रैवल करने वाले हैं गुवाहाटी से बदरपुर तक चलने वाली विस्टाडोम टूरिस्ट स्पेशल ट्रेन में। भाई आज की यात्रा सीनिक होने वाली है, क्योंकि आज का हमारा रूट ही लमडिंग, न्यू हाफ लॉन्ग होते हुए बदरपुर वाला रूट। वैसे लमडिंग जाएंगे नहीं, बाईपास कर जाएंगे हम लोग, लेकिन भाई रूट तो काफ़ी सीनिक है। आज का मेरा टारगेट ही है कि आपको एक सीनिक रूट दिखाया जाए। गुवाहाटी वैसे फेमस है ब्रह्मपुत्र माता के लिए, मतलब ब्रह्मपुत्र नदी किनारे बसा हुआ है वो, जो कि महाविशाल का है। और इतना ही नहीं, यहाँ का एक सींग वाला राइनोसोरस वो भी काफ़ी फेमस है। सरे घाट के पुल के बारे में आप लोगों ने सुना ही है। कामाख्या माता के दर्शन के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। जब स्टेशन को आप बाहर से देखोगे बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। अंदर घुसते हो कल्चरल हेरिटेज के लिए कितना रिच है ये आप देख सकते हो। बाकी अपनी ट्रेन के बारे में बात की जाए ना, तो ये गुवाहाटी से 6:45 खुलती है। बाकी का डिटेल आपको इस वीडियो में पूरा देखने को मिलेगा। किराया कितना लगा, रूट क्या है, कैसी चीज़ें हैं। एक कमाल की चीज़ मुझे लगी, बहुत छोटी सी प्यारी सी ट्रेन है यार। देखो एक लोकोमोटिव, यहाँ पे 3 कोच ऐसी चेयर कार के, फिर लास्ट में अपना विस्टाडोम कोच। बहुत ही छोटी सी ट्रेन है यार, मतलब कोई बहुत लंबी ट्रेन नहीं है। चलिए आपको लोकोमोटिव दिखा देते हैं। पहले रहने वाला आज का अपना स्पेशल लोकोमोटिव, डीजल लोकोमोटिव, जो हमें आज के अपने पूरे रूट में लेकर के जाने वाला है। देखो एकदम लास्ट कोच से कुछ ऐसा लगता है जब ट्रेन खुलती है। तो भाई यही मजा है विस्टाडोम कोच का कि आपको एक व्यूइंग गैलरी मिल जाती है अच्छी खासी, जहाँ से आप व्यूज को एंजॉय कर सकते हो। इसलिए सूट पे इसको चलाया गया, क्योंकि काफी सीनिक रोड है। ट्रैक चेंजर देखो आप लोग कैसे होता है। बाकी ट्रेन का इंटीरियर आप लोग देख लो, जैसे कि आपको बताया कि ग्लास विंडोज वाला कोच है। ऊपर भी रूफ आप देख लो, कमाल का अच्छा लुक है जो दिया गया है। तो उसके बाद आप लोग लगेज का स्पेस देख लो। मैं थोड़ा उल्टा दिखा रहा हूँ ताकि आपको फीचर समझ में आए कि आपको लगेज वगैरह वहाँ लेकर के नहीं बैठना है। जैसे आप यहाँ पे डोर पे एंटर करते हो ना नॉर्मली, तो आपको यहाँ पे लगेज स्पेस मिल जाएगा। उसके बाद जो बैठने के स्पेस है वो दिया गया है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी वॉशरूम मेरा दोनों तरफ है। उसके आगे जनरेटर का आ रहा है इस वाले रेक में, जिसका आगे कुछ ऐसे कनेक्टेड नहीं, तो भाई इसे खोल के हाथ में निकालने की कोशिश मत करना। हावड़ा कामरूप एक्सप्रेस।
एंट्री की सुविधा दी गई है। तो ब्रेकफास्ट में क्या क्या मिला मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने वेज कटलेट ऑर्डर की थी। कटलेट है, बनाना, मैंगो है और स्वीट्स में रसगुल्ला भी है। इसमें 2 स्लाइड ब्रेड की है और एक अमूल का बटर है। ब्रेड कटलेट ट्राई करते हैं। कटलेट का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा है, अभी नहीं है, मीडियम है। तो आप बिल्कुल रिकमेंड कर सकते हो अगर इस ट्रेन में ट्रैवल करोगे। इसको फिनिश कर लेता हूँ। यहाँ पे सामने लमडिंग रेलवे स्टेशन जाने वाली जो लाइन है वो हमसे अलग होती है, क्योंकि हम लोग लमडिंग रेलवे स्टेशन नहीं जा रहे, वरना हमें रिवर्सल लेना पड़ता। हम लोग सीधा बढ़ रहे हैं अभी माई बागान रेलवे स्टेशन की ओर, जहाँ से मेन रूट जो अपना जो सीनिक रूट है वो शुरू होने वाला है। जो गाड़ियाँ अगरतला बदरपुर वाले रूट से आती हैं वो सीधा यहाँ से निकल जाती हैं लमडिंग रेलवे स्टेशन के लिए। 5 हो रहा है और ट्रेन हमारी जब से सुबह चली अब तक कोई स्टॉप नहीं है। पहला स्टॉप है सीधा 10:40 के आसपास है, माई बागान रेलवे स्टेशन ऐसे कुछ नाम है। वहाँ एक्चुअली मेन टनल्स, रूट्स, बहुत सारी चीज़ें शुरू होती हैं, क्योंकि वहाँ के ही सबसे ज़्यादा अच्छे हैं, इसलिए मैं वहाँ का वेट कर रहा हूँ कब वो है, कब आपको दिखा पाऊँ। विस्टाडोम कोच, और अभी हम लोग पहुंच के अपने पहले हॉल्ट माई बॉन्ग पे। देख लो यार, बाहर से कुछ ऐसा दिखता है और यहाँ आते आते हम लोगों ने 234 किलोमीटर की दूरी को तय कर लिया है। और यहाँ अपना सिग्नल भी है जो डिपार्चर का वो हो चुका है। भाई 2 मिनट से ज़्यादा ट्रेन को रोका नहीं गया है। एकदम शताब्दी वाली फीलिंग आ रही है कि जल्दी पहुंचती है, जल्दी रुकती है और निकल जाती है भाई यहाँ से। किसी भी स्टेशन में ज़्यादा देर ना रुकना है, एकदम शताब्दी वाली वाइब दे रहा है इस ट्रेन का। और अच्छी बात है कि इसमें डायनामिक किराया नहीं लिया जा रहा है पैसेंजर्स से।
पानी होता वो तो क्या लगता होगा ये। और दिख रहा है शायद है कि अब हम लोग वहाँ से जाएंगे, क्योंकि ट्रेन यहाँ से धीरे धीरे ग्रेडियंट चढ़ रही है। गए तो ज़रूर आपको ज़रूर दिखाएंगे वहाँ से कैसा लगता है। तो अभी हम लोग जस्ट यहीं से चढ़कर आ रहे हैं। देखो काफ़ी हाइट हमने अटेन कर ली है। इसके बाद वो ब्रिज देखने को मिलेगा जो मैं अभी आपको दिखा रहा था। तो यही वो ब्रिज है, नीचे वाले ट्रैक से अभी आप देख रहे थे। उससे भी नीचे वाला जो ट्रैक है वो वहाँ पे देख लो आप। वहाँ से हमने शुरू किया, एक एस कर्व मारा ऐसे, देखो ये कर्व, फिर वापस गए ऊपर की ओर, फिर यहाँ से चढ़ाई चढ़ के देखो इस ब्रिज पे आए हैं। ये है सूट की खासियत। ये चीज़ें आपको मिलती हैं अगर आप नॉर्थ ईस्ट में इस रूट पे ट्रैवल करते हो। तो वो पूरा रूट है अपना, ऐसे पूरा घूम के आए। नीचे वाला ब्रिज देखो आप, यहाँ से वापस गए ऊपर और फिर पूरा कर्व मार के देखो अब इस हाइट पे आ चुके हम लोग। सिलचर गुवाहाटी एक्सप्रेस, सिलचर गुवाहाटी फास्ट पैसेंजर के साथ। ये चीज़ देख करके अच्छा लगा कि फास्ट पैसेंजर है, लेकिन इसमें एसी कोचेस भी हैं, स्लीपर कोचेस भी हैं, और स्लीपर कोचेस खाली खाली से भी हैं और भरे भरे एकदम आगे तरफ है। भीड़ काफ़ी ज़्यादा है इसमें। आपने तो देखा ही खड़ी चढ़ाई है, जिसके लिए बैंकर और पूरी ट्रेन में लगाने पड़ते हैं। एक बार आप देखो माहू रेलवे स्टेशन बना कहाँ पे था, क्या व्यू रहा होगा। पहाड़ों के बीच में खूबसूरत सा स्टेशन है और यहाँ पे ट्रेन कर्व करते हुए आगे की ओर बढ़ रही है। सकते हैं। ये सभी फ्रूट्स यहाँ रेलवे स्टेशन में अवेलेबल, पता नहीं से कहते हैं मुझे ये भी नहीं पता। ये देखो हाफलॉन्ग रेलवे स्टेशन।
गजब का सुंदर रेलवे स्टेशन लग रहा है ये। लास्ट ईयर यहीं पे आप कह सकते हो बाढ़ जैसी आई थी, पूरा रेलवे स्टेशन डूब गया था, एक ट्रेन पूरी फंस गई थी, 6 महीने तक ये रूट बंद रहा था। इतनी भयंकर बारिश हुई थी, इतनी भयंकर बाढ़ जैसी आई थी यहाँ पे हुई है। क्या खूबसूरत सा रेलवे स्टेशन है, इसका कोई कंपैरिजन नहीं किसी भी रेलवे स्टेशन से। मुझे बहुत ही पसंद आ गया है। ये देखो, एक अलग ही लेवल का एक्सपीरियंस अगर आप यहाँ पे आते हो, न्यू हाफलोंग रेलवे स्टेशन को देखते हो। मैंने लास्ट टाइम, या आपने सबने देखा होगा कैसे रेलवे स्टेशन ये डूब गया था लास्ट टाइम। पूरा यहाँ से पानी बह करके आया था, भर भर के यहाँ पानी पूरा मतलब भर गया था यार पूरा स्टेशन में। ट्रेन डूब गई थी, कंचनजंगा थी या कौन सी थी, लोकोमोटिव बह रहे थे, इतना ज़्यादा बहाव था, इतना ज़्यादा मलबा नीचे आया था। देखो कैसे वहाँ पे कटाव आज भी बने हुए हैं। पर वाकई में वर्थ विजिटिंग लोकेशन है, वर्थ विजिटिंग ट्रेन है ये। टेस्ट करते हैं, फिर बताते हैं कैसा टेस्ट है इसका। अगरतला MSVT बेंगलोर के लिए रवाना हो रही है। अगरतला से बेंगलोर की तरफ जा रही है। वापस इस स्टेशन को मेंटेन करने में रेलवे ने बहुत मेहनत की है। तो यहाँ पे खड़ी चढ़ाई है, जैसे कि आप जानते हैं, तो इस ट्रेन में बैंकर लोकोमोटिव की भी जरूरत है। हाफलोंग से पहले एक बढ़िया सा रेलवे ब्रिज और हाफलोंग के बाद एक टनल। तो भाई ये है न्यू हाफलोंग रेलवे स्टेशन की खूबसूरती। सुबह से नॉन स्टॉप रिकॉर्ड करके थकान तो लग रही थी, पर जब मैं सोचता हूँ जाके सीट में बैठूंगा, ऐसे नज़ारे आते हैं कि भाई कौन छोड़ेगा इन नज़ारों को। बताओ आप, क्या कमाल का व्यू है। देखो ऐसे नज़ारों को छोड़ के जाने का तो मन बिल्कुल नहीं करता है। और टनल्स पे टनल्स, ब्रिजेस पे ब्रिजेस, एंड कमाल के नज़ारे ऐसे ही रूट पे चल रहे लगातार। मतलब क्या ही बोलूँ मैं इसे।
विस्टाडोम कोच खड़ा हुआ है। तो फाइनली समय से पहले आ चुके हैं बदरपुर जंक्शन। यहाँ से एक लाइन गई हुई है अगरतला के लिए सीधा, और पीछे जो आपने देखा वो है सिलचर वाली लाइन। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आपको भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और बेस्ट पार्ट ऑफ द सेक्शन क्या लगा कमेंट सेक्शन में लिखना जरूर। मिलेंगे जल्दी ऐसी और बहुत सारी जर्नीज में। ये ट्रेन वापस होती है वीक में वेडनेसडे एंड सैटरडे। ये ट्रेन गुवाहाटी से बदरपुर के लिए आती है। तो अगर आप ट्रैवल करना चाहते हो तो ये बेस्ट टाइम रहेगा, मानसून का टाइम बेस्ट रहेगा, और ये दिन ये बेस्ट रहेंगे। बाकी नए वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद दोस्तों।